एबे आंचलिक पाणीपाग विभाग पक्षर एक बड़ खबर सामना आसी। सूचना अनुसार राज्य में वर्षा 23 रु बढ़ीपे वर्षार परिमाण। तेबे आगक केउं अंचल को केते प्रतिशत वर्षा हेब, केउं अंचल को यार प्रभाव अधिकरू अधिक मात्रा रहिबो ता नै संपूर्ण अपडेट जानिबा। किंतु ता पूर्व वीडियो गुटे लाइक करंतु, सांगसाथी मानक सहित अधिकरू अधिक मात्रा शेयर करंतु। आपण माने जदि आम चैनल रे प्रथम थर पई वीडियो देखुथांती ताले एबे ही सब्सक्राइब करी बेल आइकन को ऑन करी रखंतु, जहा द्वारा जेबे भी जे कोनोसी पाणीपागर लेटेस्ट अपडेट आपण माने सर्वप्रथम आम चैनल रे पाई परिबे। ताहाले लेट न करी चलंतु खबर ऊपर नजर पकाइबा। तेबे सूचना अनुसार राज्य में वर्षार संभावना 23 रु बढ़ीपे वर्षार परिमाण। तेबे ओडिशा उपकूलस्थ बंगोपसागर अंचल में गुरुचाप बलय सक्रिय रहिथिबारु एहार प्रभाव में जलीय बाष्पपूर्ण वायु राज्य मध्यकु प्रवेश करुछि। तेणु वायु चलाचल को नहीं वर्षार संभावना राज्य में देखा देइछि। तेबे आगामी 7 दिन जाए राज्य में वर्षार संभावना रही। उपकूल ओडिशा समेत उत्तर ओडिशार जिलागुड़िक कोहला पाग लगी रही बेले आज उत्तर अभ्यंतरीण ओडिशा हालुकारू मध्यम धरणर वर्षा हेबार संभावना रही। पुणी आसंता 23 तारिखर गुरुचापर अधिक सक्रियता को नहीं वर्षार परिमाण बढ़िबो। हेले बड़ वर्षा नथिबारु कौनसी सतर्क सूचना दिया जाई नाही। तेबे आज उत्तर ओडिशार विभिन्न स्थान में वर्षा होई पारे। सेहीपरि 21 और 22 रे सुंदरगढ़, केन्दुझर, मयूरभंज, बालेश्वर, भद्रक में वर्षार संभावना रही। अन्यपटे उपकूल और अभ्यंतरीण ओडिशार विभिन्न स्थान में घन कुहुडी देखादेव बोली पूर्वानुमान करिछि आंचलिक पाणीपाग केन्द्र। तेबे आपण माने वर्तमान भिडियोटी को केउं जिल्लारू देखुछन्ते एवं आपणक जिल्लार पाग किपरि अछि ता कमेंट माध्यम रे हमकु जणान्तु। जय जगन्नाथ।